يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ محترم بزرگوں اور دوستو، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردہ نشیں پیاری مائیں اور بہنیں، ایک سفر ایسا ہے جسے ہر آدمی کو طے کرنا ہے، اس سفر پر ہر آدمی کو جانا ہے، جوان ہو، بچہ ہو، بوڑھا ہو، مرد ہو، عورت ہو، مسلمان ہو یا نان مسلم ہو، ہر ایک کو اس سفر پر جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ زندگی عطا کی ہے، یہ زندگی اور یہ زندگی کے لمحات بہت ہی قیمتی ہیں، سونے، چاندی، ہیرے اور جواہرات سے بھی زیادہ ہماری یہ زندگی کا ایک ایک لمحہ اس سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ نوجوانوں سے پوچھو کیا کر رہے ہو، ٹائم پاس کر رہے ہیں، موبائل پر گیم کھیل رہے ہیں، ٹائم کو کل کر رہے ہیں۔ اللہ نے یہ ہمیں یہ زندگی عطا کی ہے ٹائم پاس کرنے کے لیے، ہماری زندگی کا ایک ایک سیکنڈ، ایک ایک لمحہ اگر ہماری زندگی سے مائنس ہو گیا تو یہ دنیا اور اس دنیا کے اندر جو کچھ بھی ہے سب کچھ دے کر کے بھی ہم اسے خرید نہیں سکتے۔ ایک سیکنڈ ہم اپنی زندگی کا جو گزر چکا ہے ہم اسے واپس نہیں لا سکتے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، زمانے کی قسم، انسان خسارہ اور گھاٹا، نقصان اٹھانے والوں میں سے۔ اس سورت کریمہ کی تفسیر جا کر کے ذرا اپنے گھر میں پڑھ لیجئے، زندگی کی حقیقت سے آپ کو آگہی معلوم ہو جائے گی۔ والعصر ان الانسان لفی خسر، ہماری یہ زندگی برف کی طرح پگھلتی جا رہی ہے اور اتنی برق رفتاری کے ساتھ پگھلتی جا رہی ہے کہ ہمیں اس کا شعور نہیں ہے، ہمیں اس کا ادراک نہیں ہے، احساس نہیں ہے۔ برف دیکھا ہے آپ نے، برف کو اگر کھلے میں چھوڑ دیا جائے چند لمحے میں وہ برف اپنی شکل، اپنی صورت کھو بیٹھے گا، پانی ہو جائے گا، ہوا بن جائے گا۔ اس برف سے زیادہ تیزی کے ساتھ ہماری یہ زندگی پگھلتی جا رہی ہے مگر ہمیں اس کا شعور نہیں ہے، اس کا احساس نہیں ہے۔ ہم اناپ شناپ کاموں میں، الٹے سیدھے کاموں میں ہم اپنی زندگی کو یوں ہی ضائع اور برباد کر رہے ہیں۔ انسان یہ دو چیزوں کا مرکب ہے، دو چیزوں سے مل کر کے حضرت انسان بنا ہے۔ کون کون سی چیزیں ہیں کسی کو معلوم؟ ایک ہے جسم اور ایک ہے روح۔
रूह और जिस्म के जरिया जाकर के हजरत इंसान बना है। और एक बात भी बता दूं मैं, रूह पहले है और जिस्म ये बाद में है। अल्लाह ताला ने पहले रूहों को पैदा किया है, रूहों को बनाया है, जिस्म को बाद में बनाया है। आप उठाओ बुखारी शरीफ, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला ने फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन अहदकुम यजमाउ खल्कहु फी बत्न उम्मिही 40 यौमन ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يبعث الله عليه ملكا بأربع كلمات فيكتب له عمله وأجله ورزقه وشقي أو سعيد ثم ينفخ فيه الروح رواه البخاري في كتاب احاديث الانبياء। حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو بخاری شریف جہاں احادیث الانبیاء کا ذکر ہے وہاں پر اس حدیث کو ایسے ہی ذکر کیا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب باپ کی پشت سے چل کر کے نطفہ ماں کے رحم میں پہنچتا ہے، منی جب باپ کی پشت سے نکل کر کے ماں کے رحم کے اندر پہنچتی ہے تو 40 دن تک وہ نطفہ ہی رہتا ہے۔ کتنے دن تک؟ 40 دن تک وہ نطفہ ہی رہتا ہے۔ 40 دن کے بعد وہ نطفہ، وہ منی خون بن جاتا ہے، اور 40 دن تک وہ خون ہی رہتا ہے۔ ثم یکون مضغۃ مثل ذلک، پھر 40 دن کے بعد وہ خون تحلیل ہو جاتا ہے، گوشت بن جاتا ہے، گوشت کا لوتھڑا بن جاتا ہے۔ تو 40 دن نطفہ، 40 دن خون، اور پھر 40 دن وہ گوشت کا لوتھڑا بن جاتا ہے۔ 40 40 80 اور 80 اور 40 120 دن، 4 مہینے کے بعد جب اس نطفے پر 4 مہینہ گزر جاتا ہے، ثم یبعث اللہ الیہ ملکاً، اللہ ایک فرشتے کو بھیجتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے، اسی حدیث سے علامہ البانی رحمہ اللہ نے استدلال کیا ہے کہ اگر 4 مہینے کے بعد بچہ ساقط ہو جائے، جنین ہے، میڈیسین کے ذریعے سے یا کسی اور چیز کے ذریعے سے بچہ ساقط ہو جائے، گر جائے، تو اس کی نماز جنازہ بھی پڑھی جائے گی، اس کی تجہیز و تکفین بھی کی جائے گی۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر جان آ گئی 4 مہینے کے بعد۔ ثم یبعث اللہ الیہ ملکاً، اللہ فرشتے کو بھیجتا ہے 4 چیزیں 4 کلمات دے کر کے۔ وہ 4 کلمات کیا ہیں؟ فیکتب عملہ، اس کا عمل لکھ دیا جاتا ہے۔ کیا کرے گا؟ یہ اچھا کام کرے گا، برا کام کرے گا، کیا کرے گا دنیا کے اندر؟ حلال کمائے گا کہ حرام کمائے گا؟ فیکتب عملہ، اس کا عمل لکھ دیا جاتا ہے۔ وعجلہ، اس کی زندگی لکھ دی جاتی ہے، کتنا دن دنیا میں زندہ رہے گا؟ 40 سال رہے گا کہ 60 سال رہے گا کہ 25 ہی سال میں ختم ہو جائے گا؟ اس کی زندگی لکھ دی جاتی ہے۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ ہم اگلے سال آنے والا رمضان ہم دیکھ پائیں گے؟ کوئی کہہ سکتا ہے کہ ہمیں عید الفطر مل جائے گی؟ بہت سے لوگ دکانوں پہ جاتے ہیں، کوئی سامان خریدتے ہیں، کہتے ہیں اس سامان کی کیا گارنٹی، کیا وارنٹی ہے؟ اگر دکاندار کہہ لے، حضرت آپ کی زندگی کی کیا گارنٹی ہے، اگلے لمحے آپ زندہ رہو گے کہ نہیں؟ آپ لکھ کر کے دو، کوئی لکھ کے دے سکتا ہے؟ فَيُكْتَبُ عَمَلُهُ وَرِزْقُهُ، اس کا عمل لکھ دیا جاتا ہے، اس کی اجل لکھ دی جاتا ہے، اس کی زندگی کتنے دن دنیا کے اندر زندہ رہے گا۔ وَرِزْقُهُ، اس کا رزق لکھ دیا جاتا ہے، کتنا ملے گا اس کو، امیر رہے گا، غریب رہے گا، اس کا رزق لکھ دیا جاتا ہے۔ اس لیے رزق کے لیے ٹینشن نہیں لو کبھی، اللہ مسبب الاسباب ہے، دنیا کے اندر آنے سے پہلے اس نے ہر انسان کا رزق لکھ دیا ہے، کہاں سے، کس طرح سے، کس ذریعے سے ملنے والا ہے، اللہ نے پہلے ہی لکھ دیا ہے۔ ابھی آپ بھی دنیا کے اندر نہیں آئے، اس سے پہلے یہ سب کچھ لکھا جا چکا ہے۔ اور یہ صحیح حدیث بخاری کی روایت ہے، اس پر ایمان لانا ضروری ہے، اگر کوئی انکار کرتا ہے تو دائر اسلام سے خارج ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا، چوتھی چیز، وشقی او سعید، وہ شقی بدبخت ہوگا یا نیک بخت ہوگا، جنتی ہوگا یا جہنمی ہوگا، یہ بھی لکھ دیا جاتا ہے۔ یہ 4 چیزیں لکھ دیے جانے کے بعد، ثم ينفخ فيه الروح،
फिर उस जनीन के अंदर रूह फूंकी जाती है। यह हदीस बता रही है कि जिस्म बाद में है, रूह पहले। अल्लाह ताला ने रूहों को पहले पैदा किया है। अल अरवाह जुनूद मुजन्नदा, जैसे यह दुनिया है एक आलम है, एक आलम है आलम बरज़ख़, ऐसे एक आलम है आलम अरवाह, रूहों का आलम। उसकी कैफियत, उसकी हकीकत, उसकी माहियत हम अगले खुतबे जुमा में बयान करेंगे इंशाअल्लाह, तफसील के लिए वक्त नहीं है। एक आलम है आलम अरवाह, जहां रूहों को अल्लाह ताला ने इकट्ठा कर रखा है। वो रूहें आकर के बदन के अंदर आती हैं, फूंकी जाती हैं रूहें। अल्लाह ताला ने रूहों को पहले बनाया है, जिस्मों को बाद में बनाया है। दूसरी हदीस जो सही मुस्लिम की रवायत है, हजरत अनस इब्ने मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लम्मा सव्वरल्लाहु आदम फिल जन्ना तरकहु मा शा अल्लाहु अन युतरकहु فجعل ابليس يطيف به ينظر ما هو فلما راه اجوف عرف انه خلق خلقا لا يتمالك رواه مسلم في كتاب البر والصله والاداب। حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث کو مسلم شریف کتاب البر کے اندر لے کر کے آئے ہیں۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی نے جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت گری کی, उनका पुतला बनाया, कहां? जन्नत के अंदर। हम लोग असल कहां के रहने वाले हैं? जन्नत के रहने वाले हैं। निकलवाया किसने? वही जिसको हमने आज अपना दोस्त बना करके रखा हुआ है। और यह बहुत ही अफसोस की बात है कि जिसने हमारे मां बाप को जन्नत से निकलवा दिया है, आज हम दुनिया के अंदर उसी को अपना दोस्त अपना साथी बना रखे हैं। हजरत शैतान साहब को हमने अपना दोस्त बना रखा है। अगर दोस्त नहीं बनाया होता तो हम फिर अल्लाह के फरमान की, अल्लाह के अहकाम की ताबेदारी करते, शैतान के रास्ते पे नहीं चलते। तो अल्लाह ताला ने हजरत आदम का जब पुतला मिट्टी से हाथ पैर आंख कान नाक बना करके जन्नत के बीचों बीच रख दिया, रख करके छोड़ दिया। فجعل ابلیس یطیف به, ابلیس آیا, اس کا مطلب جنت میں ابلیس آیا جایا کرتا تھا۔ یہ حدیث بتا رہی ہے, مسلم شریف کی روایت ہے۔ یطیف بها, اس کا چکر لگانے لگا۔ طاف یطیف, طواف, اسی سے خانہ کعبہ کا طواف بھی کیا جاتا ہے۔ یطیف به, وہ اس پتلے کے ارد گرد گھومنے لگا, چکر لگانے لگا۔ ینظر ما ہوا, یہ کیا ہے, اللہ نے کیا بنا کے رکھ دیا ہے, कैसा मुजस्मा, कैसा स्टेचू है। फलम मारा हुआ जोफ, उसको ऐसे ही बजाया, ऐसे जब देखा, अजोफ का मतलब खोखला, अंदर से खाली। फलम मारा हुआ अजोफ, जब देखा कि अंदर से खाली है, इसका मतलब कि शैतान शुरू ही से इंसानों की फितरत को पकड़ लिया है कि इंसान ये अंदर से खोखला है, खाली है। बात बात पर देखो लड़ाई करते फिरता है। समझ गया, आरफा, हंसा और कहने लगा, अन्नहु खुलक खल्कन ला यतमालक, अल्लाह ने एक ऐसी मखलूक पैदा करनी चाहिए है जो अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर सकती। देखो बात बात पर मुसलमान आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं, आपे से बाहर हो जाते हैं, आस्तीन चढ़ाने लगते हैं, मारने और मरने पर आमादा हो जाते हैं। शैतान को यह बात शुरू ही से पता है कि हजरत इंसान ये बिल्कुल अंदर से खाली है, जरा सी पिन मारो और फिर लड़ाई शुरू, झगड़े, फितने, फसाद। देखो फिर ये शैतान बहुत पहले से समझ चुका है, हमारी नब्ज़ पकड़ लिया उसने, मगर हम और आप शैतान को नहीं समझ पा रहे हैं, उसके पीछे चल रहे हैं। यह हदीस बता रही है कि अल्लाह ताला ने पुतला बाद में बनाया, उसके बाद फिर उसमें रूह फूंकी गई है। सवाल यह है कि रूह क्या है? पुतला बनाने के बाद जो रूह फूंकी गई है हजरत आदम अलैहिस्सलाम के अंदर, यह रूह क्या है? अल्लाह ने फरमाया, वयसअलूनक अनिर रूह कुल रूह मिन अम्र रब्बी, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपसे रूह के बारे में सवाल कर रहे हैं। सवाल यह है कि सवाल किसका था? कौन लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल कर रहे हैं रूह के बारे में, वो कौन लोग थे? उठाओ बुखारी, पढ़ो किताबुल इल्म,
حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بین انا امشی مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی خرب المدینۃ وہو یتوقع علی عصیف من فمر بنفر من الیہود قال بعضهم سلوه عن الروح قال بعضهم لا تسألوه لا يجيء فيه بشيء تكرهونه قال بعضهم لنسألنه فقام رجل منهم قال يا أبا القاسم ما الروح فسكت فقلت إنه يوحى إليه فقمت فلما انجلى عنه قال ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي قال العامش هكذا في روايتنا رواه البخاری في كتاب العلم حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی کتاب العلم کے اندر لائیں جہاں علم کا چیپٹر ہے. عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک دن مدینے کے خرب, یہ خراب کی جمع ہے, بروزن قرب, مدینہ کے ایک ویران علاقے سے گزر رہا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت یہ تھی وَهُوَ يَتَوَكَّوْ عَلَىٰ عَصِيبٍ مِّنْ خجور کی ایک تنا تھا, اس تنے کے اوپر آپ ٹیک لگا کر کے چل رہے تھے. فَمَرَّ بِنَفْرٍ مِّنَ الْيَهُودِ یہودیوں کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی تھی راستے میں, ان میں سے کچھ لوگوں نے کہا سلو دیکھو محمد آ رہے ہیں, ان سے کوئی ایسا مسئلہ پوچھو کہ یہ پریشان ہو جائیں, یہ اسی مسئلے میں الجھے رہے اٹکے رہے ہیں, ان کے ماننے والے بہت سارے لوگ ہو گئے ہیں, ان کے معتقدین بہت سارے ہو گئے ہیں, ان کے پیچھے چلنے والے بہت سے لوگ ہو گئے ہیں, تاکہ ان کو پتا چل جائے کہ ان کو آتا جاتا کچھ نہیں ہے, انہوں نے خامخواہ نبوت کا دعویٰ ٹھوک رکھا ہے. سلوہ عن الروح, دنیا کا سب سے مشکل سوال روح کیا ہے, پوچھو ان سے. فقال بعضهم, ان میں سے بعض نے کہا لا تسألو, ارے کاہے کی مغز ماری کر رہے ہو, مت پوچھو ان سے. انہیں ڈر تھا, خوف تھا, اس لیے آگے کا جملہ بتا رہا ہے لا يجيء فيه بشيء تكرهونه, کہیں سوال کے جواب میں کہیں ہماری حجامت نہ بن جائے, ہمارے عیب, ہمارا عیب کہیں نہ کھل جائے, ہماری بول نہ کھل جائے کہیں. سوال کا جواب آپ دے رہے ہوں اس لیے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں, آسمان سے وہی اتر آئی اور ہماری پول کھل جائے گی. بعض نے کہا لا تسلو, سوال نہ کرو. ان میں سے ایک آدمی نے کہا کہ نہیں, لنسألنہ, ہم ضرور بھی ضرور سوال کریں گے. فقام رجل منہم, ایک آدمی کھڑا ہوا اور کہنے لگا یا ابا القاسم, اے قاسم کے ابا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نام لینا گوارا نہیں کیا, اتنا پیارا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام نہیں لیا, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اس روئے زمین پر اللہ تعالی کے بعد اگر کسی کی سب سے زیادہ تعریف کی گئی ہے تو وہ ہستی ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, اور اس سے زیادہ تعریف کیا ہو سکتی ہے. دن بھر میں مؤذن 5 مرتبہ اذان دیتا ہے, اللہ کی وحدانیت کے اقرار کے بعد کہتا ہے اشہد ان محمد الرسول اللہ, اقامت دن بھر میں 5 مرتبہ ہوتی ہے, رسول اللہ کی وحدانیت کے بعد رسول اللہ کی رسالت کی گواہی دی جاتی ہے اشہد ان محمد الرسول اللہ, اس سے زیادہ تعریف اور کیا ہو سکتی ہے. اس لیے اتنا نفرت کرتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینا بھی گوارا نہیں تھا ان کو. یا ابا القاسم, اے قاسم کے ابا بتاؤ روح کیا ہے. فسکت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کو سوال کا جواب معلوم نہیں ہے تو اس کو اٹکل پچو مارنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو الٹے سیدھے جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے. میرا رسول, ان سے سوال کیا گیا اور آپ خاموش ہو گئے. راوی بولتے ہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود فقول, تو میں نے کہا انہ یوحا الی, کہ آپ کے اوپر وہی اتر رہی ہے, وہی نازل ہو رہی ہے, یہ ایسی ہستی ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دنیا کے تمام انسانوں سے ہٹ کر کے ہے. والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا,
मेरा नबी अपनी मर्जी से कुछ नहीं बोलता, मेरा नबी अपनी ख्वाहिशात नफ्स से कुछ नहीं बोलता, वो जो कुछ भी बोलता है जबान उसकी होती है, बात अर्श वाले की होती है। मेरा नबी अल्लाह की का कलाम करता है, जबान उसकी होती है, कलाम ऊपर वाले का होता है। फलम इंजला, जब वही की कैफियत खत्म हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयत करीमा तिलावत फरमाई, वयसअलूनका अनिर रूह, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये यहूद के चंद लोग आपसे रूह के बारे में सवाल कर रहे हैं, रूह क्या है, दुनिया का सबसे मुश्किल सवाल, और एक उम्मी एक अनपढ़ जवाब दे रहा है, यह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत की दलील है, कुरान के कलामुल्लाह होने की दलील है, अल्लाह के वजूद की दलील है, और मजहब इस्लाम के बरहक होने की दलील है। आयत करीमा वयसअलूनका अनिर रूह, ऐ मोहम्मद ये आपसे रूह के बारे में सवाल कर रहे हैं, साइंस सितारों सैयारों चांद के ऊपर पहुंच गई है, खलाओं के अंदर उसने मकानात तामीर कर लिए हैं, पूछो साइंस से रूह क्या है, टाइम टाइम फिश, कोई जवाब नहीं है साइंस के पास। ये मजहब इस्लाम ने 1450 साल पहले इसका जवाब दे दिया है। कुलिर रूह मिन अम्र रब्बी, ऐ मोहम्मद आप बताएं इनको कि रूह ये मेरे रब के अम्र में से है, मेरे रब के अम्र, अम्र तो बहुत सारे हैं लेकिन मेरे रब के अम्र में से एक अम्र है। हम आयत करीमा पढ़ते हैं आसानी से गुजर जाते हैं, मगर इस पर कभी गौर करने की जरूरत, और गौर करने की इस पर कभी हम अहमियत नहीं देते कि इस पर गौर करें अल्लाह ने इन आयात के अंदर क्या बताना चाहा है। इस आयत के अंदर जो जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए उस पर आप गौर करोगे तो हकीकत खुल करके सामने आ जाएगी। मेरे रब के अम्र में से है, अल्लाह ताला ने यहां पर अपना जो जाती नाम है, अल्लाह का जाती नाम क्या है, अल्लाह का जाती नाम क्या है, अल्लाह, यह अल्लाह का जाती नाम है, अल्लाह ने अपना जाती नाम इस्तेमाल नहीं किया है, अल्लाह के बहुत सारे सिफाती नाम हैं मगर उन बहुत सारे सिफाती नाम में से कोई नाम इस्तेमाल अल्लाह ने नहीं किया है। क्या इस्तेमाल किया, रब, यह भी सिफाती नाम है, रब, मिन अम्रे रब्बी, रब ला करके ये पैगाम देना चाहा है कि रूह ये मखलूक है, रूह क्या है, मखलूक है, और जिस तरह दीगर मखलूक की परवरिश होती है ऐसे ही रूह की भी परवरिश हो रही है, रूह भी तरबियत पा रही है, और रुबूबियत नाम है, इंशा उशी हाल फाल तमाम, रफ्ता बरफ्ता तदरीजन बतदरीज किसी चीज को हद कमाल तक पहुंचाना, ये क्या है, इसको रुबूबियत बोलते हैं। तो इस आयत करीमा से दो बात मालूम हुई, एक तो रूह मालूम हो गई कि रूह मखलूक है, दूसरे इसकी परवरिश हो रही है रूह की, जिस तरह हमारे बदन की परवरिश होती है ऐसे रूह की भी परवरिश हो रही है, रूह भी इल्म सीखती है, रूह भी हद कमाल तक पहुंचती है, और जिस तरह दीगर चीजों का इल्म महदूद है ऐसे ही रूह का भी इल्म महदूद है, वमा उतीतुम मिनल इल्मि इल्ला कलीला, और तुम्हें बहुत थोड़ा इल्म दिया गया है, लेकिन एक रूह ऐसी है जो मखलूक नहीं है, एक रूह ऐसी है जो मखलूक नहीं है, वो कौन सी रूह है, खूब दुनिया कमाइए, अल्लाह बरकत दे आपकी दुनिया के अंदर, थोड़ा सा दीन भी हासिल कर लीजिए, एक रूह ऐसी है जो मखलूक नहीं है, कौन सी रूह है, अपने आगे दाएं बाएं देख लो मिल जाएगी आपको, ये मुसहफ ये कुरान अल्लाह ने उसको रूह कहा है, वकदालिका वहीना इलैका रूहम मिन अम्रिना मा कुंत तदरीमल किताब वलल ईमान, ऐ हमारे हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपकी तरफ रूह भेजी है, रूह भेजी क्या मतलब, कुरान भेजा है, और कुरान को रूह इसलिए इस वजह से कहा गया है कि अगर ये कुरान किसी फर्द के अंदर, किसी इंसान के अंदर, किसी समाज के अंदर, किसी मुल्क के अंदर ये कुरान आ जाए तो वो समाज, वो मुल्क, वो मुआशरा, वो इंसान जिंदा हो जाता है, और अगर यही रूह किसी समाज से निकाल ली जाए, किसी मुल्क से निकाल ली जाए, किसी इंसान के अंदर से निकाल ली जाए तो फिर वो इंसान, वो समाज चलती फिरती लाश के अलावा कुछ नहीं रह जाता है। मुझे ये डर है दिले जिंदा तू न मर जाए कि जिंदगानी इबारत है तेरे जीने से। वयसअलूनका अनिर रूह, ऐ हमारे हबीब आपसे रूह के बारे में सवाल कर रहे हैं। रूह को समझने के लिए त
तकरीब इलल फहम के लिए, बात को करीब करने के लिए मैं एक मिसाल देता हूं। ये हमारी आंखें, आप फर्ज कर लीजिए ये हमारी आंखें हैं। आंखें एक जिस्म है और इन आंखों के अंदर बीनाई है। कोई आपसे कहे कि आंख किसे कहते हैं, आप आसानी से बता ले जाएंगे कि आंख किसे कहते हैं। लेकिन कोई पूछे आपसे कि बीनाई किसे कहते हैं, आप तौजीह नहीं कर सकते। आंख मौजूद हो मगर बीनाई मौजूद ना हो, आंखें बेमाना बन जाती हैं। आंखें किसी काम की नहीं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें अल्लाह ने आंखें दी हैं मगर बीनाई से अल्लाह ने महरूम कर दिया है। तो आंखें जिस्म और बीनाई उसकी रूह है। ऐसे ही हमारा ये जिस्म जो है, इसके अंदर जो रूह है, अगर ये रूह निकाल ली जाए आदमी लाश बन जाता है। बन जाता कि नहीं बन जाता? और जिस तरह ये लाइट अभी चली गई, वहां से एक वहां पर एक बटन लगा हुआ है, अगर उस बटन को आप जो है ऑन करेंगे तो ये पंखे, ये लाइटें खुद बखुद चलने लगती हैं, जलने लगती हैं। जाहिर है कि अगर आपसे कोई पूछे कि ये क्यों चल रहा है तो आप बताएंगे कोई ऐसी शक्ति है, कोई ऐसी ताकत है, कोई ऐसी कुव्वत है जो बटन के ऑन करते ही यहां तक बर्क रफ्तारी के साथ पहुंच जाती है और उसे हरकत में ले आती है, पंखा चलने लगता है। लेकिन कोई पूछे करंट क्या है, वो चीज जो बहुत ही तेज रफ्तारी के साथ आती आ रही है और इसको हरकत दे रही वो कुव्वत, वो ताकत है। कोई पूछे करंट क्या है, इसकी शक्ल कैसी है, ये सफेद है, काला है, पीला है, नीला है, कैसा है, कोई नहीं बता सकता। जब इंसानों की बनाई हुई एक चीज करंट नहीं बता सकते हो तो फिर ये रूह कैसे कोई बता सकता है, ये रूह हमारी समझ में कैसे आ सकती है। वमा उतीतुम मिनल इल्मि इल्ला कलीला, तुम्हें रूह के ताल्लुक से बहुत थोड़ा इल्म दिया गया है। आदमी मर गया है, खाट के ऊपर पड़ा है। अब मैं आपसे सवाल करूं, वो आदमी जिंदा है या मुर्दा है? मर गया है आदमी, खाट के ऊपर पड़ा है। अगर कहोगे कि मुर्दा है, वो मर चुका है, तो फिर हदीसे रसूल क्या बोल रही है कि वो बोलता है। अगर कहोगे कि वो मर चुका जिंदा है तो फिर उसे नहलाने, कफनाने, दफनाने के इंतजाम क्यों हो रहा है? अगर कहोगे कि नहीं वो मर चुका है तो हदीस रसूल क्या बोलती है? हदीस बोलती है मुस्लिम शरीफ की रिवायत, इदा उज़ियातिल जनाज़तु वहतमलहर रिजालु अला अनाक़िहिम फइन कानत सालिहतन क़ालत क़द्दमूनी। जब मुर्दे को नहला धुला करके उसे कंधों पर उठा करके ले जाया जाता हो तो मुर्दा बोलता है, वइन कानत सालिहतन, अगर वो नेक होता है तो क्या बोलता है, कद्दिमूनी कद्दिमूनी, अरे मुझे जल्दी जल्दी लेके चलो, बोल रहा है। हम और आप उसे मुर्दा समझ रहे हैं, उसे कब्रस्तान ले जा रहे हैं, लेकिन वो बोल रहा है और बोलने के लिए जिंदगी चाहिए। जिंदगी चाहिए कि नहीं चाहिए? और ऐसा नहीं है कि वो बोल रहा है उसकी आवाज कोई सुन भी नहीं रहा है, उसकी आवाज सुनी भी जा रही है। इंसान के अलावा, जिन्नात के अलावा, इस कायनात की हर चीज, यहां तक कि जिस घर से निकाला जा रहा है वो घर भी सुनता है, जिस घर से उसे निकाला जा रहा है वो घर भी सुनता है, चौपाए सुनते हैं, जानवर सुनते हैं उसकी आवाज को। और हदीस के अंदर है कि अगर इंसान उसकी आवाज को सुन ले, लसायका, फौरन बेहोश हो जाए। कैसी जिंदगी हो, हमारा उसे मुर्दा समझ रहे हैं मगर वो एक ऐसी जिंदगी से मुत्तसिफ है जिसका शुऊर हमें नहीं है। मेडिकल साइंस ने कुरान की एक आयत का इसी वजह से इनकार भी कर दिया है। वो कहते हैं कि कुरान की आयत हमारी समझ से बाहर है, कुरान का ये बयान सही नहीं है। वो कौन सा बयान है? क़िबले अव्वल, बैतुल मुकद्दस तामीर हो रहा है। कौन तामीर करवा रहे हैं? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। जाहिर है कि उस अजीमुशान मस्जिद को तामीर करने के लिए बड़े बड़े मशीनों की जरूरत है, बड़े बड़े लोगों की जरूरत है, दूर दराज से बड़े बड़े पत्थरों को ला करके वहां फिट करने की जरूरत है। और आज कल जो जर्रे
आलाते आलात के जो जर्रात हैं, जो मशीनें हैं, वो उस जमाने में मौजूद नहीं थी। ये काम कौन कर रहे थे? जिन लोग कर रहे थे। कौन कर रहे थे? मस्जिद अक्सा को किसने बनाया? जिन्नातों ने बनाया है। उन जिन्नातों के अंदर कुछ मिस्त्री लोग भी थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला ने जिन्नातों को मुसख़र कर दिया था, वो जिन्नातों से काम ले रहे थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम मस्जिद अक्सा की एक जगह पर ऐसी अपने आसा के ऊपर टेक लगा करके खड़े हैं। ये आसा है और इस आसे को आसा के ऊपर ऐसे टेक लगा करके खड़े हैं और टेक लगा करके उन्हीं में उसी दरमियान उनकी मौत वाकई हो गई। मर गए वो। जिन्नातों को पता नहीं चला कि वो मर चुके हैं। अल्लाह ने फरमाया, फलम्मा कदैना अलैहिल मौत मा दल्ला अला मौतिही। जब हमने उनकी मौत का इरादा किया हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की, तो उनकी मौत का किसी को इल्म ही नहीं हुआ था। जिन्नात लोग बना रहे हैं, मस्जिद की तामीर में लगे हुए हैं और ये हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने आशा के ऊपर टेक लगा करके मरे पड़े हैं। साइंस बोलती है कि कोई आदमी मर करके खड़ा नहीं रह सकता है, इसलिए कि रायगढ़ मोटिस शुरू हो जाता है, बदन के अंदर अकड़न शुरू हो जाती है। कुरान बोलता है तुम अपनी साइंस अपने जेब में रखो, मैं जो बात कर रहा हूं ये फैक्ट है, यही सही है, तुम अपने पैमाने पर नजरसानी कर लो, मैं जो बोल रहा हूं यही फैक्ट है, यही हकीकत है। जिन्नात इधर अल्लाह ताला ने उस लाठी के ऊपर एक कीड़े को मुसल्लत कर दिया, वो कीड़ा उस लाठी को अंदर ही अंदर से खोखला कर रहा है, खा रहा है। आज भी समाज के अंदर बहुत सारे ऐसे कीड़े होते हैं जो समाज को अंदर ही अंदर से खोखला कर रहे होते हैं। ये पैगाम दिया गया है, जैसे ही मस्जिद की तामीर मुकम्मल हुई, पाए तकमील को पहुंच गई, ये लाठी ने अपना दम खम तोड़ दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम गिर करके जमीन पर पड़ गए, जमीन के ऊपर गिर पड़े। तो जिन्नातों ने मुड़ करके देखा, अरे ये तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुर्दा है, ये तो मर चुके हैं। कुरान ने कहा, फलम्मा खर्रा तबय्यनतिल जिन, जब वो गिर पड़े तब जिन्नातों को मालूम हुआ कि ये मर चुके हैं। और जिन्नातों ने कहा, अल्लौ कानू यालमून अलगैब मा लबिसू फिल अज़ाबिल मुहीन, अगर हमें गैब का इल्म होता तो इस रुस्वाकुन अज़ाब में हम क्यों मुब्तला रहते? अगर हमें इनकी मौत का यकीन हो चुका होता, हम जान चुके होते, तो हम एक काम वाम छोड़ छाड़ करके पहले ही भाग गए होते। जिन्नात कह रहे हैं, इसका मतलब यह कि जिन्नातों को भी गैब का इल्म नहीं है। गैब का इल्म अल्लाह के अलावा किसी को भी नहीं है, जिन्नातों को भी नहीं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमारे पास मुवक्किल है, वो बता देता है कि कौन सी चीज कहां क्या हो रहा है, कौन सी चीज कहां रखी हुई है। गलत। कुरान हकीम ये अकीदा कहता है गलत है, सरासर गलत है। गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह को, अल्लाह के अलावा किसी को नहीं है। अब ये गिर करके मर करके गिर पड़े हैं, कुरान बोलता है यही सही है, यही फैक्ट है। साइंस कहती है कि हिंदुस्तान के अंदर 2 घंटे के बाद, दीगर मुल्कों के अंदर 3 घंटे के बाद रायगढ़ नोटिस शुरू हो जाता है, लाश अकड़ने लगती है। रायगढ़ मोटिस किसे कहते हैं? लाश के अकड़ने को रायगढ़ मोटिस कहते हैं, हिंदुस्तान में 2 घंटे के 3 घंटे के बाद और दीगर मुल्कों में 3 घंटे, हिंदुस्तान में 2 और दीगर मुल्कों में 3 घंटे के बाद रायगढ़ मोटिस शुरू हो जाता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मर करके एक अरसे दराज तक खड़े हैं, मगर उनके जिस्म पर रायगढ़ मोटिस नहीं है, अकड़न नहीं है, उसी हालत में खड़े हैं। वो कुरान बयान कर रहा है। साइंस कहती है कुरान हकीम का यह बयान गलत है, क्योंकि यह हमारे साइंस हमारे फैक्ट के खिलाफ है। कुरान कहता है, जो मैं बोल रहा हूं यही सही है, यही फैक्ट है, तुम अपने पैमाने पर नजरसानी कर लो। तुमको हकीकत तक पहुंचने के लिए बहुत सारे मराहिल से गुजरना पड़ता है, तुम्हें हाइपोथेसिस की जरूरत पड़ती है। तुम एक चीज को फर्ज करते हो, फिर उस फर्ज किए हुए चीज के ऊपर एक्सपेरिमेंट करते हो, उस पर तजर्बा करते हो, फिर तजर्बा करने के बाद उसे लैब में लेकर के जाते हो और लैब में ले जाकर के उस पर मुशाहिदा किया जाता है, उस पर मेहनतें करते हो, फिर उसके बाद जब बार बार मेहनत करने पर एक ही नतीजा बार बार मिलता है तो कहते हो कि हमें इन्फ्रेंस मिल गया है। और फिर इन्फ्रेंस मिलने के बाद
तुम उस चीज़ को कहाँ पेश करते हो? तमाम बड़े बड़े जो दुनिया के साइंसदान हैं उस साइंसदानों की झोली में ले जा करके अपने उस नतीजे को पेश करते हो। जब तमाम साइंसदान उसको ओके कर देते हैं तब कहते हो कि हम फैक्ट तक पहुँच गए हैं। कुरान कहता है तुम्हें फैक्ट तक, हकीकत तक, असल चीज़ तक पहुँचने के लिए इन सारे मराहिल से गुजरना पड़ता है। कुरान, इस्लाम, कुरान और हदीस जो कुछ बोल दे वो फैक्ट है, वो हकीकत है, तुम्हारी समझ में आए या ना आए। इसलिए कि हमारी अक्ल ये महदूद है, हमारी अक्ल ये सोना तोलने की तराजू है और कुरान और हदीस ये दोनों पहाड़ है। और जाहिर है ये बहुत बड़ी हिमाकत होगी कि अगर कोई शख्स सोना तोलने वाले मीज़ान से पहाड़ तोलने का इरादा कर ले, बहुत बड़ी हिमाकत होगी। आदमी मर चुका है, राइगर मोटिस शुरू हो चुका है, लेकिन अल्लाह का ये कलाम कह रहा है, रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने नबियों के जिस्मों पर जमीन को हराम करार दे दिया है, हवा को हराम करार दे दिया है। ये जमीन, ये मिट्टी, ये हवा अंबिया किराम की लाश को जर्रा बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती है। अंबिया किराम की लाश पर राइगर मोटिस नहीं होता है। अल्लाह के रसूल सुलंदारमी की रिवायत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ मेरे सहाबा, जुमा के दिन तुम कसरत से मेरे ऊपर दरूद भेजो, फइन्न सलातकुम मारूदतुन अलैया, क्योंकि तुम्हारा दरूद ये मेरे ऊपर क्या किया जाता है, पेश किया जाता है। एक सहाबी ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कैफा तुअरदु सलातुना अलैक, हमारा दरूद आपके ऊपर कैसे पेश किया जाता है? वक़द अरमता, यानी बलीता, रावी खुद अपने अल्फाज की तशरीह कर रहे हैं, जब आप मर करके सड़ गल जाएंगे, मिट्टी हो जाएंगे, आपकी हड्डियां बोसीदा हो जाएंगी, तो कैसे आपके ऊपर हमारा दरूद पेश किया जाएगा? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह हर्रमा अलल अर्ज अन ताकुला जसादल अंबिया, कि अल्लाह ने जमीन पर हराम कर दिया है कि वो अंबिया की लाशों को, उनके जिस्मों को खाए, नुकसान पहुंचाए, हवा को हराम कर दिया है, राइगर मोटिस शुरू नहीं होता है। साइंसदानों को बहुत बाद में मालूम हुआ है कि राइगर मोटिस कहां से शुरू होता है। कुरान, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान ने, हदीस रसूल ने 1450 साल पहले ही बयान कर दिया, राइगर मोटिस कहां से शुरू होता है, कहां से शुरू होता है, पलकों से शुरू होता है। कहां से? पलकों से। इसी वजह से हदीस में आता है कि जब आदमी मर जाए, उसके जिस्म से रूह निकल जाए, तो सबसे पहले उसकी आंखें बंद कर दो। इसलिए सबसे पहले अकड़न इन्हीं आंखों, इन्हीं पलकों से शुरू होती है। अगर थोड़ी सी भी ताखीर हो गई तो आंखें खुली की खुली रह जाएंगी और लाख कोशिश के बावजूद ये बंद नहीं हो सकती हैं। दखल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला अबी सलमा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू सलमा के पास आए तो देखा, वशक्क बसरहु, आपकी आंखें खुली हुई हैं। फअगमदहु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी आंखों को बंद कर दिया। फकाल, और कहा कि लोगो सुनो, इन्नर रूह इदा कुबिद तबियाहुल बसर, जब रूह निकल जाती है तो आंखें उसका पीछा करती हैं। आदमी के जिस्म से रूह निकल जाती है तो आंखें उन रूहों का पीछा करती हैं। इसी वजह से आदमी की आंख खुली रहती है। इसलिए सबसे पहले उन्हीं आंखों को बंद कर देना चाहिए। ये सरसरी तौर पर रूह और जिस्म के ताल्लुक से कुछ चंद बातें थीं। बहुत सारे इश्कालात, बहुत सारे सवालात रह गए हैं, वो हम आइंदा खुतबे जुमा में इंशाल्लाह उन तमाम इश्कालात को आपके सामने पेश करेंगे। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपनी ज़िंदगी को गनीमत समझ करके इसे कार आमद बनाने की तौफीक अता फरमाए। ज़िंदगी का एक एक लम्हा अल्लाह की इबादत में उसके अहकाम के मुताबिक गुजारने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए। अकूलु लकुम मा तस्मऊन व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसानिल मुस्लिमीन व अस्तग़फिरू इन्नहू वल गफूरुर रहीम।